दोस्तों नमस्कार, प्रणाम। मैं डॉक्टर संतोष मिश्रा फिल्म चैनल के माध्यम से आप लोगों को अभी 2 वीडियो बनाकर हमने दिया है कफ खांसी पे। तो अभी किसी का प्रश्न आ गया, मेरे पास कमेंट आ गया कि क्या खांसी दौरे के रूप में होती है। यदि खांसी का दौरा पड़ता है तो रोगी श्वासा दमा, ब्रोंकियल अस्थमा, कुकुर खांसी, हुपिंग कॉफ या हृदयाघात, कार्डिक फेलोरी से पीड़ित हो सकता है। छोटे बच्चों में तीव्र श्वसनी का शोथ, छोटे बच्चों में तीव्र छोटे बच्चों में तीव्र श्वसनिका शोथ है ना होता है ना। तो एक्यूट ब्रोंकाइटिस तथा कंगू-छेमा, मिलियरी ट्यूबरकुलोसिस तीव्र अवस्था तीव्र सार्वदैहिक यक्षमा, जिसमें रोगाग्रस्त अंग में सूक्ष्म मूलिकाएँ माइक्रोबैक्टीरियल ट्यूबरकुलोसिस के संक्रमण द्वारा उत्पन्न छोटे छोटे गोलाकार के रूप में पाया जाता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको जो है सभी छोटे गोलाकार के रूप पिंड जैसे पाए जाते हैं, होने पर उन्हें दौरे के साथ खांसी आती है। इस प्रकार की दौरे वाली खांसी प्राय रात के समय अधिक आती है। दोस्तों यदि खांसी के साथ साथ श्वसन में सीटी बजने की ध्वनि आवाज़ आती हो तो रोगी श्वसनी दमा से पीड़ित है ना। ब्रोंकियल अस्थमा, जीर्णकाय, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस से पीड़ित हो सकता है। दोस्तों रात को सोते समय खांसी का अधिक आना है ना, पल्मोनरी ओइडिमा, श्वास रोग, अस्थमा या श्वास नली का दर्शाता है कि फुफ्फुसा व्रण शोथ से पीड़ित रोगी को खांसी दब जाती है, क्योंकि फुफ्फुसा व्रण से पीड़ित रोगी में खांसी के साथ साथ छाती में दर्द का लक्षण होता है, जो खांसने से यह गहरी सांस डीप हेडिंग लेन से अधिक तीव्र हो जाता है। अतः रोगी दर्द के कारण खांसी को दबाने का प्रयास करता है। स्वर रंजू, वोकल कॉर्ड स्वर यंत्र शुद्ध लेरिंजाइटिस के ऊपरी भाग अंतिम भाग में श्लेष्मा कला मकुलस की 2 अनुप्रस्थ सीधी तह में क्षयकारी विक्षति होने पर, जैसे कोई अर्बुद या यक्षमा जनित व्रण, ध्वनि रहित खांसी में फुसफुसाहट जैसी आवाज़ के साथ खांसी आती है, तो व्यायाम या परिश्रम करने पर खांसी आना, दिक्पर्दी संक्रेता, दिक्पर्दी कपाट के छिद्र को तंग हो जाना या हृदय के बाएं निलय के यात को दर्शाता है। दोस्तों रुक कर बार उठने वाली, सूखी बेचैनी कर देने वाली अल्पकालीन शॉर्ट खांसी प्रश्नों का ऊपरी वायु मार्ग के रक्तधिक्य को तथा धूम्रपान के शराब, धुआं, बड़ी सिगरेट धूम्रपान के कारण होने वाली खांसी को स्मोकर कॉफ को दर्शाती है। दोस्तों
अब बाकी मैं आपको बाकी कफ के विषय में मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और आप लोगों से मेरा निवेदन है कि इस प्रकार का अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो आप तुरंत अपना ट्यूबरकुलोसिस का जांच सरकारी हॉस्पिटल में जाके फ्री करवा सकते हैं और आप ठीक हो सकते हैं। ये कोई बहुत बड़ा बीमारी नहीं है, ये बीमारी दवा चले तो ठीक हो जाएगा दोस्तों। तो घबराना नहीं है। अगर छाती में दर्द हो रहा है या आपको सांस लेने में कष्ट हो रहा है या आपको जो है सो कि बलगम भरी या सूखी खांसी आ रहा है तो आप जा कर के बलगम का जांच कराएं और आपको हर सरकारी हॉस्पिटल में फ्री व्यवस्था है दोस्तों, वहाँ आप ठीक हो सकते हैं और आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। और आपको श्वास संबंधी, पेट संबंधी या नशा संबंधी या जनरल फिजिशियन किसी भी प्रश्न का उत्तर चाहिए तो आप मेरे पास फ़ोन कर सकते हैं। मेरा नंबर है 9973 40 डॉक्टर SK मिश्रा, नशा रोग स्पेशलिस्ट एंड जनरल फिजिशियन में हूँ और आप एकदम ठीक हो जाएंगे। आगे मैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में बलगम के विषय में बताऊंगा। जो बलगम कहाँ से उत्पत्ति होता है, कहाँ से निकलता है, सारी बात मैं आपको बताते रहूँगा। तब तक के लिए आप हमें क्षमा करें। जय हिंद, जय भारत। और आपसे मेरा एक निवेदन है, करजोर निवेदन है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए कि मैं जितना भी वीडियो बनाऊं स्वास्थ्य संबंधी जानकारी वो आपके पास जाता रहे। जय हिंद, जय भारत।